गाइस, वेलकम टू माय चैनल। मैं हूं अलीशा राजपूत और आप देख रहे हैं जयपुर टीवी से परेशान। आज छोटे बाबू का एक नया पार्सल आया है, तो लेट्स अनबॉक्स दिस। ये है हमारे नए छोटे बाबू का नया टॉय। तो अब ये भी पूरा ओपन करके देखते हैं। तो ये है जो इसके अंदर निकलता है। अब इसको असेंबल करना पड़ेगा, तो उसमें तो टाइम जाना। असेंबल करना बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो गाइस, ये प्ले मैट तैयार हो गया है और बेबी इसके अंदर खेलने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है।